अस्सलाम वालेकुम गाइस। कुवैत में देख रहे हैं बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, रेन हो रही है और फुल स्क्रीन में भी ब्लॉग कुछ नज़र भी नहीं आ रहा और सिग्नल डबल लगाए हुए हैं मैंने। राइट नाउ जो है ना पूरे कुवैत में जो है ना ब्लॉक है, रोड्स वगैरह, और स्वेफ भी पूरा क्लोज़ किया हुआ है क्योंकि पुलिस वालों ने रोड ब्लॉक कर दिए क्योंकि ऑलरेडी ट्रैफिक, टू मच ट्रैफिक, और फेसरेन रोड भी अभी ब्लॉक है। So it's beautiful moments. If you some with friends, it's beautiful moments. So आपको मोबाइल से दिखा रहा हूँ। गाइस देख रहे हैं कुवैत में बारिश हो रही है, बहुत तेज़ से बारिश हो रही है माशाल्लाह। यानी कि आज का दिन जो है ना, राइट नाउ टाइम हुआ है 5:42 और अच्छी भली बारिश हो रही है। 6 नंबर रोड जो है ना मुशरफ से आगे थोड़ा सा फ्री है बीच में, तो उससे पहले ट्रैफिक है, बाकी सब रोड पे ट्रैफिक है। और मैं जा रहा हूँ मसीला की तरफ, कुवैत से आया हूँ। तो राइट नाउ आई मीन माई राइट हैंड जो है ना मुशरफ, राइट हैंड में मुशरफ सबा सालम है और लेफ्ट हैंड में मुशरफ है। बारिश की वजह से आपको नज़र नहीं आएगा। ये देखें आप, बारिश कितनी तेज़ी से हो रही है। गाइस एवरीवन बी केयरफुल, रोड पे ध्यान से जो है ना गाड़ी को ड्राइव करें राइट नाउ, क्योंकि पानी रोड पे बहुत ज़्यादा है। देखें सामान से बिजली भी पड़े, अल्लाह बस रहम करे सब पे और हम सबको हिफ्ज़-ए-ईमान में रखे। कैसे बिजली कड़क रही है तो तौबा रब से करनी चाहिए। माशाल्लाह इस प्यारे वेरी ब्यूटीफुल मोमेंट्स नाउ यू कैन एंजॉय। गाइस देख रहे हो बारिश हो रही है, ठीक है।